हे वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू सेट और चेंज रिंगटोन, यानी कि इस फ़ोन में रिंगटोन वगैरह सेट कैसे करें। दोस्तों इस फ़ोन में रिंगटोन को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको फ़ोन के सेटिंग्स में आना होगा। सेटिंग्स को खोलने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद हम साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करेंगे। साउंड एंड वाइब्रेशन को खोलते ही यहाँ पर आपको साउंड रिलेटेड बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिलेगा। साउंड मोड पर टैप करके आप अपना डिवाइस को रिंगिंग, वाइब्रेट या फिर साइलेंट मोड में सेट कर सकते हैं। उसके बाद वॉल्यूम सेटिंग से आप मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन या अलार्म वॉल्यूम को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। रिंगटोन को बदलने के लिए यहाँ पे रिंगटोन ऑप्शन पे टैप करना है। फिर आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, सिम 1 एंड सिम 2। तो आप जिस सिम कार्ड पे सेट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। बाय डिफ़ॉल्ट आपके फ़ोन में रियलमी की तरफ से बहुत सारे रिंगटोन देखने को मिलेगा। चाहे तो आप यहाँ से किसी भी रिंगटोन को चूज़ करके सेट कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर कोई भी रिंगटोन डाउनलोड करके रखे हैं तब यहाँ पे सिलेक्ट फ्रॉम फाइल में जाना होगा। उसके बाद आप अपना पसंदीदा म्यूज़िक को रिंगटोन के लिए सेट कर सकते हैं। तो इनमें से मैं किसी एक म्यूज़िक को चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में रिंगटोन सेट हो चुका है। दोस्तों इस तरीके से आप सिम कार्ड 2 में भी अलग अलग रिंगटोन सेट कर पाएंगे। उसके बाद बैक आइए। नेक्स्ट नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक करके आप 5 सेकंड के लिए अपना पसंदीदा डाउनलोड किया गया कस्टम साउंड या फिर इनमें से किसी भी सिस्टम अलर्ट टोन को चूज़ करके नोटिफिकेशन साउंड के लिए सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको सिस्टम फीडबैक में बहुत सारे साउंड रिलेटेड सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी, जैसे कि डायल पैड टोन, लॉक स्क्रीन एटसेट्रा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना फ़ोन में रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।